audio jungle. बड़ौद तहसील के दिल्ली सहारनपुर रोड से किसानों के लिए बनाई गई नहर पर पटड़ी को बड़े ट्रक क्षतिग्रस्त कर रहे हैं। इस मामले में आज मीडिया टीम ने वहां का निरीक्षण किया तो देखा गया कि रेलवे की तरफ से लगे गाटर को ट्रकों के द्वारा तोड़ा गया है, जिसमें रेलवे के अधिकारी कोई भी ध्यान देने की जरूरत नहीं समझ रहे हैं। इसमें रेलवे बड़ौद से जब जानकारी ली गई कि अंडरपास के लिए रास्ता किसने बनाया था, तो उन्होंने बताया कि किसानों के लिए बनाए गए अंडरपास हैं। अगर इस मामले में रेलवे विभाग कोई कार्रवाई नहीं करता तो बड़ी घटना हो सकती है। रेलवे विभाग के अधिकारी इस मामले में क्यों संज्ञान नहीं ले रहे, ये तो आने वाला समय ही बताएगा कि कार्रवाई होगी या नहीं होगी। बागपत से ताजिम राणा के साथ वीरेंद्र तोमर की रिपोर्ट। देखिए, इस पटड़ी पर रेल गुजर रही है। इस अंडरपास पे ये अंडरपास जो है खंडम हो चुका। सिविल के कोई इंजीनियर कोई भी इसकी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। किसी भी टाइम यहाँ कोई भी घटना हो सकती है। तो इन लोगों ने जो गाटर लगाए गए थे अंडरपास, जो ऊंची गाड़ी चौड़ी गाड़ी ना जाए, और इसमें 70-70 टन और बालू रेत और जो है रोडी डस्ट माफियों के द्वारा इधर को निकाल लिया। एक प्लेट भी नहीं है, इस समय प्लेट भी उठा ली गई है। ये सब उन लोगों के द्वारा है। कोई भी रेलवे का कोई भी सूत्र नहीं है। पहले सरकारी सामान को उठाने की जिम्मेदारी से देखते हैं, अब कोई जिम्मेदारी नहीं है। जो अंडरपास में जो नीचे पानी भर जाता है तो प्लेट में जो है सुराख है इसमें, और जो नीचे चले जाता है। वे प्लेट भी जो है ना किसी ने जो है उठा ली गई, कोई भी जिम्मेदारी नहीं समझ रहा रेलवे का। ये वे प्लेट है जिनके अंदर सुराख है, पानी अंदर चले जाता है।